कविता कवि हृदय स्वतस्फूर्त आवेग शब्द एवं भावर अपूर्व गुम्फन एवं कहिबाकु गले जदि गीति कविता क्षेत्र में शब्द भाव एवं संगीत यही अपूर्व त्रिवेणी संगम द्वारा गीति कविता निश्चित भाव पुष्क होताए कविता को आवृत्ति करि हुए किंतु कविता को गाई हबो नाही किंतु गीति कविता को कविता परि पढ़ी हुए आउ संगीत परि मध्य एहा गायन धर्मी एहा को गाई हुए एवं कहिबाकु गले गीतिमय ही केवल गीति कविता प्राचीन रु एजावत गीति कविता रही अपूर्व मंदाकिनी धारा चीर छल छल सरल तरल सावलील गीति कवितार आभा एवं विभा साहित्य एवं संगीतर अपूर्व समन्वय अपूर्व जुगलबंदी रे चीर शाश्वत गीति कवितार आत्मिक एवं आंगिक विभव 1948 मसीह कटक ठारे आकाशवाणी केन्द्र स्थापन परे परे गीति कवितार जो प्रवाहमान धारा सृष्टि हला आसंतु आलोचना करिबा ओडिशार कतिपय गीति कवि मानकर एही अपूर्व संगीतकता बहन करूथिबा गीति कविता जो गीति कविता गुड़िक आकाशरु धारण करिछि नीलिमा इंद्रधनुरु सृष्टि करिछि सातरंग एवं मेघमल्हाररु छंद तोळी आपणा छाए छाए ओडिया भाषा भारती को रुधिमंत करिछि आम समय जन प्रसिद्ध गीति कविता रचयिता जीवन आनंद पाणी तांक रचित गीति कविता से गाँव किया फूल संगीत सुधाकर बालकृष्ण दास कंठ से अपूर्व मादकता आनी दिए आगोर बिहगी कुहना कुहना से गारे किया फूल आउ की फुटे ना आगोर तीर एकाकिनी बिहगी कविचंद्र कालीचरण पट्टनायक आकाशवाणी कटक केन्द्र मध्य जने स्वीकृतिप्राप्त गीतिकार जहां रचना केवल प्रयोज्य थिला श्यामामणि पट्टनायक कंठ पई आउ से गीतटी बीतिला त जामिनी मौलीला कामिनी ठीक सहीपरी सबुज गोष्ठीर बरेण्य प्रतिभा कवि वैकुंठनाथ पट्टनायक जो सुंदर कविता रहस्यवादर कविता जीवन पात्र भरी छकिते मते न देल किछि बोली कहिबी कि हे आउ जीवन प्रियतम हरि छम भरम तरणी मोर तब सागरे बहि जाउ कवि परशुर पट्टनायक अशेष जशर अधिकारी एइभळि भावरे सुंदर गीति कविता से रचना करी तांकर गीति कविता माया बिनि बन जो छना माया बिनि बन जो छना छाया माया गहने तनु मन दहने निशिथि निपाय चेतना माया बिनि बन जो छना गीति कविता जगत रे कवि नरसिंह महापात्र एक परिचित नाम तांकर सुंदर गीति कविता देले धरा कथा सरे थाए मजा दूरे दूरे दिले धरा कथा सरे थाए मजा दूरे दूरे आकाशवाणी कटक केन्द्र अक्षय महांती कंठ से बार बार प्रसारित होता यही बहुत लोकप्रिय गीत कविता जहाँ रचयिता निश्चित भाव कहुपर शिवव्रत दास एवं एक सुंदर रचना नदीर नाम अलस कन्या तीरर नाम तंद्रा ग्रामर नाम स्वप्नपुरी प्रियार नाम चंद्रा प्रियार नाम चंद्रा उभय गीति कविता एवं आधुनिक कविता रचनार सिद्धहस्त कवि नारायण प्रसाद सिंह जहांकर सुंदर गीति कविता मोहम्मद सिकंदर आलम कंठ से बहुबार प्रसारित होती
सागरे अधीरा नीला तरंग सागरे अधीरा नीला तरंग आकाशे कजल मेघर रंग सागरे अधीरा नीला तरंग कवयत्री बिनोदिनी देवी आकाशवाणी दूरदर्शन एवं चलचित्र कविता लिखि से अजस्र प्रसिद्धि अर्जन करिसंती द्वारा रचित कविता संकलन एई कला मोर कलंक एवं कुहा जायतिला एई कला मोर कलंक मोर मोरे मोर रक्तर छीटा मोर मोरे मोर रक्तर छीटा এই মমথার তিলক এই কলা মোর কলঙ্ক এই কলা মোর কলঙ্ক চির সবুজ অক্ষয় মহান্তি ওড়িয়া গীত কবিতা ক্ষেত্রে নিশ্চিত ভাবে এক কিংবদন্তী পুরুষ ତାଙ୍କ କଣ୍ଠରେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ରଚନାରେ ଅଜସ୍ର ଗୀତି କବିତା ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ଭାରତୀ ପାଇଁ ତାଙ୍କର ଉପହାର ଚାଳିଶ ଦଶକରୁ ଆଜି ଯାଏ ପ୍ରସିଦ୍ଧି ଅର୍ଜନ କରିଥିବା ତାଙ୍କର ସେହି ହେ ଫଗୁଣ ତୁମେ ଗଲା ପରେ ପରେ ଅନେକ ଜାତ ନାଇଠି ଲୁହରେ ଲେଖୁଛି କବିତା ଆଜି ମୁଁ ଲହୁରେ ଲେଖୁଛି ଚିଠି ଲହୁରେ ଲେଖୁଛି ଚିଠି ହେ ଫଗୁଣ ତୁମେ ଗଲା ପରେ ପରେ ଇତି କବିତା ରଚନା କରିବାରେ ଯାହାର ପ୍ରାଣ ସମର୍ପିତ ସେ ଜଣେ ସର୍ଜନଶୀଳ ଶିଳ୍ପୀ ବାଣୀ ବାଗଦେବୀଙ୍କର ବରପୁତ୍ର ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କୁହାଯାଇପାରିବ କ୍ଷୀରୋଦ ଚନ୍ଦ୍ର ପୋଥାଳ ଯାହାଙ୍କର ସେ ଗୀତ କବିତା ସାଗର ବେଳାରେ ସାମୁ କାଟିଏ ମୁଁ ସାଉଁଟିନିଅ ନମତେ ଏ ବାଲି ସେ ଯେ ଶୋଇ ରହି ମୁଁ ଯେ ସପନ ଦେଖୁଛି କେତେ ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଗୀତିକବି ରଜନୀକାନ୍ତ ନାୟକ ଯାହାଙ୍କର ଗୀତି କବିତା ପୁସ୍ତକ ସକଳ ତୀର୍ଥ ଉନ୍ମୋଚିତ ହୋଇସାରିଛି ଏବଂ ଏହି ଗୀତି କବିତାରେ ସେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ସମର୍ପିତ ତାଙ୍କର ପ୍ରାଣ ହୃଦୟ ଏବଂ ମନ ବୋଇତରେ ଭରି ଆଣିଛୁ ବୋଇତେ ସିନ୍ଦୁର କେମିତି ନାଇବି ସୌଦାଗରରେ କପାଳ ତ ଛୋଟ ମୋର ଆଉ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ଏକ ଗୀତି କବିତା ତୁମେ ଏତେ ଭଲ ବୋଲି କାହାକୁ କହିନି କାଳେ ଆଉ କିଏ ଭଲ ପାଇବ ତା କ୍ଷୀର ନିଦ କିଆ ହଜିବ ମୋ ପରି ସିଏ ପୁଣି ରାତି ରାତି ଚେଇଁବ ହାଏ ତମେ ଏତେ ଭଲ ବୋଲି କାଗେ କହିନି କାଳେ ଆଉ କିଏ ଭଲ ପାଇବ ଏକ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ କାଳାଂଶ ମଧ୍ୟରେ ଗୀତି କବିତା ଆଲୋଚନା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦୁର୍ଭ ବ୍ୟାପାର ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଓଡ଼ିଶାର ଅଜସ୍ର ଗୀତି କବିମାନଙ୍କର ଏହି କବିତା ସମୂହ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ଭାରତୀ ପୁଷ୍କରିଣୀରେ ପଦ୍ମ ପରି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଯୁଗ ଯୁଗ ଧରି ତାର ସୁଗନ୍ଧକୁ ବିତରଣ କରୁଥିବ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମେ ଅବଶିଷ୍ଟ କେତେଗୁଡ଼ିଏ ଗୀତି କବିତାକୁ ଆଲୋଚନା କରିବା ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ